Good morning, everyone. So today is our first session of GST, that is goods and service tax. Now, in the year 2000, right, the then Prime Minister decided to bring a huge indirect tax reform in the name of goods and services tax. But somehow due to some problems or difficulties faced by the government, it could not be introduced in that year. Then in 2007, the finance minister, the then finance minister P. Chidambaram, he decided to introduce GST in the year 2010. But again, some difficulties arise, and ultimately, when the NDA government took the charge in the year 2014, so they decided to implement it, right? And from 1st July 2017, this huge indirect tax reform in the form of GST was introduced in India, right? GST introduced. And from 8th July, it was extended to the state of Jammu and Kashmir. So presently, GST is applicable pan-India, right, including the union territories as well. Now, there are a few common features of this tax regime which you should know. Earlier, few indirect taxes were levied by the central government, such as central excise duty, which was on manufacture or any kind of process you do. And few taxes were levied by the state government. That is VAT, that is sales tax. Earlier it was sales tax, which was later on replaced by VAT. So the federal and the state government both were charging different multiple indirect taxes. There were more, such as service tax was charged by the central government. And you'd be in, you'd also know this, for service tax there was no separate act, right? Right, for central excise we had a separate act. But for service tax, it was Finance Act 1994. All the provisions of service tax laws was laid down in Finance Act 1994. And by the time it progressed, services were put under chargeability section. So, pehle kya hota tha? Before this GST was introduced, central government, state government, alag-alag activity pe they used to charge, right? Central government used to charge central excise duty, state government used to charge VAT, central government used to charge service tax. Now, GST aane se, it's a common national market for the indirect tax. GST ka sabse bada advantage kya hai? Abhi yahan pe, ek hi transaction pe, central government bhi tax lagayega, state government bhi tax lagayega. Right, central government भी tax लगाएगा and state government भी tax लगाएगा. तो इसमें क्या होता है, काफी सारा loopholes था existing indirect tax regime का, तो वो हम लोग देखेंगे and we will try to cover that, right? So this is the PDF of which is available online, so you can download it. I'll give you the reference and we will study from this. It is not possible for us to give the entire PDF in printout mode. We have to study from its e-material available. And what we will do in our classes, that we are going to note down few points and then you can refer any book, because the definitions which is contained in this GST Act will be same in all the books, right? And the discussions which we are going to do in our class, we will simply write it down, right? Now, this concept of goods and services tax was already there in the foreign countries. France was the first country in 1954 who introduced this GST system, right? It's a national market. I mean, you can do any activity, whether you do manufacture, whether you do sale, whether you provide services. On all such activity, a single taxation was charged. But earlier, before this GST was introduced in India, you would be very astonished to know that on a very single transaction, we are paying excise duty as well as sales tax, right?
since we are engaged in manufacture as well as we are engaged in selling of goods, so that is why we have to pay taxes on taxes of both the on single transaction we have to pay both taxes, right? But GST aane se aisa kuch nahi hai. Simply one tax is levied, that is GST. So ye pura introduction hai is page mein. They have given the how GST was introduced, right? So ultimately you can just read it, go through. So on 1st July this taxation was introduced. So this chart you can see the concept of GST was introduced in the year 2000. Then we decided to introduce the finance minister decided to introduce it from 1st April 2010. Then a lot of difficulties were faced and dheere dheere, as of now, GST is applicable to entire country, right? Now I have already told you, you can note down this point. It is a common national market for indirect tax, right? Now once this GST was introduced, various indirect taxes were subsumed. It was clubbed together, right? If you are doing manufacturing, if you are doing sale, even if you are doing producing, providing any kind of services, no need to bother about. Simply GST will be levied, right? So second point you can note, this is the first point. Second point, GST has subsumed multiple taxes like excise duties, service tax, VAT, central sales tax, luxury tax, entertainment tax, entry tax and all. इसमें कुछ कुछ स्टेट गवर्नमेंट लगाता था, कुछ कुछ सेंट्रल गवर्नमेंट इम्पोज करता था, बट अल्टीमेटली नाउ इट इज जीएसटी, राइट? नाउ जीएसटी एंड वैट कैन बी यूज्ड इंटरचेंजेबली, राइट? इट्स द सेम थिंग. जैसे वैट में भी आप जब परचेज करते हैं तो उसका आपको क्रेडिट मिल जाता है, इनपुट टैक्स क्रेडिट उसको बोलते हैं. वैसे जीएसटी जब आप पे करते हैं तो अगर आपने परचेज करते वक्त कोई जीएसटी दिया है तो उसका आपको सेट ऑफ मिल जाएगा, राइट? ओके, सो लेट अस नाउ start. You can also note that once this GST has come, pehle kya hota tha, main aapko dikhaunga abhi example ke through, tax on tax lagta tha, right? Isliye sales tax ko abolish karke VAT laya gaya, jise ki tax on tax nahi lage. Lekin uske baad bhi indirect tax regime of our country mein kuch kuch loopholes tha. Same transaction pe, as I already said you, ki excise bhi lag raha hai, sales tax bhi lag raha hai, VAT bhi lag raha hai. Similarly, you will be interested in knowing कि same transaction में VAT भी लग रहा है as well as आपका service tax भी लग रहा है. जैसे आपका software, software में आप it's an intangible asset, right? If I'm selling you software, if I'm creating a software for you, so I'm providing you services as well as उसको sale भी माना जाता था. तो double taxation हो रहा है कहीं ना कहीं, right? तो ये सब चीज़ हम लोग बात करेंगे. Further, GST दो type का होता है, आप लिख सकते हैं types of GST. एक होता है यूनिफाइड जीएसटी, राइट? वन इज यूनिफाइड जीएसटी, ये सेंट्रल गवर्नमेंट लगाता है, राइट? बट हमारे कंट्री का जो कॉन्स्टिट्यूशन है उस हिसाब से हम लोग को यूनिफाइड जीएसटी अप्लाई नहीं हो सकता है. हम लोग को ड्यूअल सिस्टम ऑफ जीएसटी में जाना पड़ेगा. मतलब हमारे यहाँ पे जो जीएसटी लगता है वो कैसे लगता है, एक ट्रांजैक्शन पे सेंट्रल गवर्नमेंट भी अपना हिस्सा लेता है, स्टेट गवर्नमेंट भी अपना हिस्सा लेता है. यूनिफाइड जीएसटी के केस में क्या होता है, सेंट्रल गवर्नमेंट जीएसटी लगा के कलेक्शन करता है एंड देन वो सारे स्टेट्स को रीइंबर्स कर देता है कि भैया आपको अपना स्टेट का डेवलपमेंट के लिए आपका इतना आपको पैसा भेज दिया. बट हमारे यहाँ पे पूरा ये इतने सारे स्टेट्स हैं, चीफ मिनिस्टर है, प्राइम मिनिस्टर है, राइट? तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से हम लोग यूनिफाइड जीएसटी फॉलो नहीं कर सकते. एक ही ट्रांजैक्शन पे सेंट्रल भी लगाएगा, स्टेट भी लगाएगा, उसी हिसाब से जीएसटी का जो रेट है 18% अगर है तो 9% 9% इस तरीके से डिवाइड हो गया है. अगर 6% रेट है तो 3% 3%, 12% रेट है तो 6% 6%, उसी तरीके से. तो हमारे यहाँ पे ड्यूअल एस्पेक्ट ऑफ जीएसटी फॉलो होता है, जहां पे सेंट्रल गवर्नमेंट भी लगाता है और स्टेट गवर्नमेंट भी लगाता है. ऐसे काफी सारे फॉरेन कंट्रीज हैं जहां पे ड्यूअल एस्पेक्ट जीएसटी फॉलो होता है, जैसे ब्राजील है, कनाडा है, राइट? तो यहां पे देखिए, यहां ड्यूअल एस्पेक्ट में क्या होता है,
फेडरल भी लगाता है और स्टेट गवर्नमेंट भी लगाता है, क्योंकि हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसी हिसाब से हम लोगों को ड्यूअल एस्पेक्ट सिस्टम ऑफ जीएसटी में जाना है. इज दैट फाइन? सो आई हैव टोल्ड यू द ब्रीफ इंट्रोडक्शन ऑफ जीएसटी, कि जीएसटी कब आया, क्या क्या सोचा था प्राइम मिनिस्टर, फाइनेंस मिनिस्टर ने, देन गवर्नमेंट का चार्ज चेंज हुआ, देन एनडीए इंप्लीमेंटेड इट फाइनली, राइट? इसमें नेशनल मार्केट हो जाता है इनडायरेक्ट टैक्स रिजाइम का, काफ़ी सारा लूप होल्स था एग्जिस्टिंग टैक्स रिजाइम का जिसको ओवरकम किया गया है. देर वॉज कैस्केडिंग इफेक्ट एज वेल, टैक्स ऑन टैक्स. मैं आपको दिखाऊंगा अभी, पहले मैं आपको दिखाता हूँ पहले क्या होता था. पहले आप देखिए खाली, सपोज मैं सेल्स टैक्स का बात करता हूं, तो पहले सेल्स टैक्स जो हमारा, इट वॉज लेटर ऑन रिप्लेस बाय वैट, पहले उसका बात करते, राइट? नाउ ये सेल्स टैक्स लगाता था स्टेट गवर्नमेंट, राइट, फॉर मूवमेंट ऑफ गुड्स विद इन द कंट्री, सॉरी विद इन द स्टेट. जैसे अगर मैं वेस्ट बंगाल की बात करूं, ए ऑफ वेस्ट बंगाल इज सेलिंग गुड्स टू बी ऑफ वेस्ट बंगाल, तो क्या लगेगा? सेल्स टैक्स लगेगा. राइट? इसमें क्या था, इसमें कैस्केडिंग इफेक्ट था, मतलब टैक्स ऑन टैक्स लगता था. कैसे? जैसे मान लीजिए ए ने 100 रुपए का सेल्स किया है, सेल्स टैक्स है 10%. सो व्हाट इज माय सेलिंग प्राइस इंक्लूडिंग सेल्स टैक्स? 110. तो बी का परचेज प्राइस 110 माना जाता था, प्लस इसका अपना कुछ वैल्यू एडिशन है, इसका अपना वैल्यू एडिशन है से 20. वैल्यूएशन मींस कुछ कुछ इसने खर्चा किया होगा या इसका प्रॉफिट मार्जिन जो भी, तो 130 इसका सेलिंग प्राइस आया. इस पे हमारे को सेल्स टैक्स देना है 10%, राइट? 13 आ गया तो 143. तो अभी क्या है, सेल्स टैक्स लगाने से प्राइसेस ऑफ द प्रोडक्ट इतना ज्यादा हो जाता था कि लोग इसको इवेट करने लगे टैक्स को, कि भैया आप हमको पक्का में माल मत दीजिए, आप हमको कच्चा में दीजिए, तो ना ही हम इसको दिखाएंगे ना ही हमको सेल्स टैक्स देना पड़ेगा. तो ब्लैक मार्केटिंग है वो पीक पे था. अभी आप लोग इस कैलकुलेशन में देख सकते हैं, क्योंकि ये जो मैंने बी ने जो परचेस किया ए से, राइट, मैंने 10 रुपए का टैक्स दिया, तो वो मेरा कॉस्ट मान लिया जा रहा है, टैक्स पेड ऑन परचेस, दिस इज माय कॉस्ट, ठीक है? सो अल्टीमेटली वो मेरा सेलिंग प्राइस में आ रहा है. तो अल्टीमेटली यू कैन सी दैट वापस से जब मैं जब सेल्स टैक्स पेमेंट कर रहा हूं, तो कहीं ना कहीं आपको नहीं लग रहा है यहां पे टैक्स ऑन टैक्स हो रहा है? तो जब आप टैक्स के ऊपर में टैक्स ले रहे हैं, तो ऑटोमेटिकली द प्राइस ऑफ द प्रोडक्ट इज शूटेड अप, बढ़ जाता है, इतना ज्यादा बढ़ जाता है कि वो आपका ग्लोबल मार्केट में या आपका और कोई मार्केट में वो कॉम्पिटिटिव नहीं रहता है वो प्राइस. तो इस प्रॉब्लम को ओवरकम करने के लिए हम लोगों ने वैट लेके आया. अभी वैट में क्या है, इज दैट फाइन? ओके, मैं इसको वैट लेके आया हूं. अभी वैट का प्रॉब्लम क्या है, वैट का कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं आपको पहले दिखाता हूं. मैंने सेलिंग प्राइस मेरा 100 है, इस पे मैं वैट ले रहा हूं 10% के हिसाब से 10, तो सेलिंग प्राइस इंक्लूडिंग वैट 110 हो गया, तो मेरा परचेस प्राइस 100 माना जाएगा, क्योंकि टैक्स पेड ऑन परचेस विल बी अवेलेबल एज ITC, इनपुट टैक्स क्रेडिट मिलेगा मेरे को, ठीक है? अभी मैंने यहां पे वैल्यू एडिशन किया है,
ठीक है। मैंने वैल्यू एडिशन किया है 20 का, जैसे पिछले सम में था 120 हो गया मेरा सेलिंग प्राइस। इस पे मैं वैट लगाऊंगा 10% 12, तो मेरा 132 हो गया सेलिंग प्राइस इंक्लूडिंग वैट। अभी जब मैं गवर्नमेंट को ये जब 12 दूंगा तो मैं गवर्नमेंट को क्लियर कट बोल दूंगा कि माय आउटपुट वैट इज 12 लेस आई विल गेट इनपुट टैक्स क्रेडिट ऑफ टैक्स विच आई हैव ऑलरेडी पेड टू कंज्यूमर, सॉरी विच आई हैव ऑलरेडी पेड टू ए एंड ए मस्ट हैव पेड यू, सो दिस इज माय नेट वैट पेएबल। तो इससे क्या हो रहा है, नो कैस्केडिंग इफेक्ट, इससे क्या हो रहा है, कोई कैस्केडिंग इफेक्ट नहीं है, नो टैक्स ऑन टैक्स। फर्दर यू वुड बी सरप्राइज टू नो कि वैट आने से प्राइसेस न्यूट्रल हो जाता है, क्योंकि देखो अंडर एग्जिस्टिंग सेल्स टैक्स, क्योंकि मेरे को टैक्स पेड ऑन परचेस का क्रेडिट नहीं मिल रहा है, इसलिए माई सेलिंग प्राइस इंक्लूडिंग टैक्स आउट हियर इज, तो यहां पे कंज्यूमर को, दिस इज प्राइस फॉर कंज्यूमर, दिस इज प्राइस फॉर कंज्यूमर, कंज्यूमर को 143 देना पड़ता है। सी अल्टीमेटली कोई भी टैक्सेशन रिजाइम हो इनडायरेक्ट टैक्स में, इट इज बॉर्न बाय द कंज्यूमर, जो पूरा टैक्स बर्डन है ना वो कंज्यूमर बियर करता है, मैं अपने पॉकेट से नहीं देता हूं। द मेन डिफरेंस बिटवीन डायरेक्ट टैक्स एंड इनडायरेक्ट टैक्स इज, डायरेक्ट टैक्स में आप अगर कमाते हैं आप ही को अपने इनकम से टैक्स देना है, बट द बेस्ट पार्ट ऑफ इनडायरेक्ट टैक्स इज इट इज बॉर्न बाय द कंज्यूमर, अल्टीमेटली वो सारा बर्डन कंज्यूमर पे आता है। तो अंडर एग्जिस्टिंग सेल्स टैक्स, राइट, अंडर एग्जिस्टिंग सेल्स टैक्स क्या था, सिंस आई एम पेइंग टैक्स ऑन टैक्स, अभी तक मैंने आपको बेसिक जो बैकग्राउंड बताया उसको मैं एक समझा रहा हूं, राइट, सिंस आई एम पेइंग टैक्स ऑन टैक्स, इससे मेरा प्राइस फॉर कंज्यूमर इज वेरी हाई, इसलिए लोग क्या करते थे, चीजों का अफोर्डेबिलिटी उनके लिमिट से बाहर हो जाता था, इसलिए ब्लैक मार्केटिंग स्टार्टेड। तो ए भी क्या करता था, ए भी ब्लैक में खरीदता था कैश में, फिर वो बी को भी कैश में बेच दिया, और सी जो कंज्यूमर है उसको खरीद लिया और वो उसको कंज्यूम कर लिया। आज मान लो मैं आपके दुकान से कोई सामान लेकर आता है और मैं उसको कंज्यूम कर लूंगा, तो हाउ द गवर्नमेंट विल कम टू नो कि ये ट्रांजैक्शन हुआ है, फ्रॉम स्टार्टिंग टू स्क्रैच, एकदम स्टार्टिंग से लेकर एंड तक पूरा ट्रांजैक्शन रिपोर्ट नहीं हुआ, बट ये चीज वैट में हट गया था। आज बी को ये 10 रुपया क्रेडिट लेने के लिए उसको ये ट्रांजैक्शन पक्का में करना पड़ेगा, तो यहां पे टैक्स इवेशन वॉज रिड्यूस टू सम एक्सटेंट अंडर वैट सिस्टम, टैक्स सिस्टम जो टैक्स इवेशन हो रहा था, एंड फर्दर यू कैन ऑल्सो सी दैट प्राइसेस भी 132 हो गया, तो वैट आने से प्राइस गिरा नहीं है, वैट आने से प्राइसेस न्यूट्रल हो गया, एट पार आ गया। इज दैट फाइन, यहां पे जो बीच वाला जो चेन है ना वो चेन कभी ब्रेक नहीं हो सकता है, क्योंकि मेरे को इनपुट टैक्स लेने के लिए आई हैव टू शो, अगर स्टार्टिंग से अगर आप यहां पे इवेट करके आएंगे तो ऑप्शन नहीं है, टैक्स इवेजन आप कहीं भी कर सकते हैं, बट यहां पे पॉसिबल नहीं था उतना। अब वैट आने के बाद भी लोग को प्रॉब्लम होने लगा, क्या प्रॉब्लम होने लगा आप देखो ध्यान से, तो समझ में आ गया यहां पर टैक्स ऑन टैक्स हटाया गया, अभी हम लोग जीएसटी में आया ही नहीं है, हम आपको एग्जिस्टिंग टैक्स डिजाइन, अभी मैं मान लो ए मैन्युफैक्चरर है तो इसका सेलिंग प्राइस 100, तो ये क्या करेगा, एक्साइज ड्यूटी चार्ज करेगा 15% का, से फॉर एग्जांपल सेलिंग प्राइस इंक्लूडिंग ईडी वाज 115। नाउ एक्साइज ड्यूटी का पावर किसके पास में है चार्ज करने का, द पावर टू लेवाई एक्साइज ड्यूटी लाइज विद द सेंट्रल गवर्नमेंट, तो द टैक्स ऑफ दिस 15 विल बी पेड बाई ए टू सेंट्रल गवर्नमेंट।
अब मैं बी की बात करता हूं, बी का परचेस 115 माना जाएगा, ईडी पेड ऑन परचेस विल अगेन बिकम माई कॉस्ट, क्योंकि सेल्स टैक्स का पेमेंट जाएगा किसको, सेल्स टैक्स का पेमेंट, अगर वैट भी लगता है, वैल्यू एडिशन है मेरा यहां पे 20 का, 135 हो गया, इस पे मैं वैट लगाऊं चाहे सेल्स टैक्स लगाऊं, जो भी लगाऊं, मेरे को यहां पे क्रेडिट नहीं मिलेगा, क्योंकि ये वाला टैक्स पेमेंट जा रहा है कलेक्टेड बाई स्टेट गवर्नमेंट, ये वाला टैक्स जा रहा है स्टेट गवर्नमेंट, तो स्टेट गवर्नमेंट बोलता है आपको जो मेरे, आप जो मेरे को टैक्स दिए हैं, हाउ कैन आई गिव क्रेडिट ऑफ टैक्सेस पेड टू सेंट्रल गवर्नमेंट, तो अगेन द प्राइसेस ऑफ द प्रोडक्ट हाइक्ड, तो इसीलिए हम लोग क्या किया, भूल जाओ, दिमाग मत लगाओ, सिंपली ब्रिंग द कॉन्सेप्ट ऑफ जीएसटी, सिंपल। तो अभी जीएसटी में क्या होगा, तो समझ में आ रहा है, सेल्स टैक्स में क्या था, टैक्स ऑन टैक्स कैस्केडिंग इफेक्ट, वैट लेके आया, लेकिन वैट क्या विद इन द स्टेट अच्छा है, वैट क्या विद इन द स्टेट अच्छा है, विद इन द स्टेट आप खरीदो, विद इन द स्टेट बेचो, आपको वो मिल जाएगा, क्रेडिट मिल जाएगा, राइट right? फर्दर अगर आप किसी मैन्युफैक्चरर से खरीद रहे हैं, ए यहां पे मैन्युफैक्चरर माना है मैंने, अगर आप किसी मैन्युफैक्चरर से खरीद रहे हैं तो वो आपसे एक्साइज ड्यूटी लेगा, जो कि ए विल पे टू सेंट्रल गवर्नमेंट, और आप खरीद के किसी को बेच रहे कंज्यूमर को, तो आप सेल्स टैक्स या वैट लेंगे, तो वो टैक्स आप स्टेट गवर्नमेंट को देंगे, तो स्टेट गवर्नमेंट विल नॉट गिव क्रेडिट ऑफ टैक्स पेड टू सेंट्रल गवर्नमेंट, यस और नो? तो ये एक प्रॉब्लम है, इन सारे प्रॉब्लम्स को केटर करने के लिए मैं अभी एक प्रॉब्लम और डिस्कस करूंगा आपसे, जैसे मान लीजिए ए इज इन उड़ीसा, और बी है वेस्ट बंगाल में, तो इसका सेलिंग प्राइस 100, तो इस ट्रांजैक्शन को हम लोग बोलते हैं इंटर स्टेट सेल्स, तो इस पे हमारा लगता है सेंट्रल सेल्स टैक्स। नाउ ये सेंट्रल सेल्स टैक्स इज आल्सो नॉट वैटेबल, नॉट वैटेबल मतलब इसका क्रेडिट भी नहीं मिलेगा। अच्छा मान लो यहां पे सेंट, हालांकि ये धीरे धीरे अबॉलिश हो चुका है, 2% है, तो 102 आएगा, सेलिंग प्राइस इंक्लूडिंग सीएसटी सेंट्रल सेल्स टैक्स। अच्छा सेंट्रल सेल्स टैक्स का फायदा क्या था, पावर था सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में, क्योंकि इंटर स्टेट हो गया ना, लेकिन कलेक्शन कौन करता था, कलेक्शन विल बी डन बाय स्टेट फ्रॉम वेयर मूवमेंट ऑफ गुड्स कमेंस्ड। इसका मतलब ये जो टैक्स आपने दिया ये उड़ीसा गवर्नमेंट के पास गया है, ठीक है, अभी हम परचेस करेंगे 102, अगेन टैक्स पेड ऑन परचेस कॉस्ट बन जाएगा, क्योंकि अगेन वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट क्या बोलेगा, आपने सीएसटी किसको दिया, आपने सीएसटी किसको दिया, उड़ीसा गवर्नमेंट को, तो हम आपको क्रेडिट नहीं देंगे। तो ये सब प्रॉब्लम था एग्जिस्टिंग टैक्स रिजाइम में, मैं आपको प्रॉब्लम्स डिस्कस कर रहा हूं अभी, तब जाके आपको जीएसटी समझ में आएगा, नहीं तो नहीं आने वाला है।
नो इनपुट टैक्स क्रेडिट नहीं मिलेगा आपको। तो एग्जिस्टिंग टैक्स रिजाइम में फायदा क्या था? वैट था, सेल्स टैक्स तो हट गया, बहुत दिन हो गया, वैट आ गया था। ठीक है, वैट आने से विदिन द स्टेट रहेगा तो फायदेमंद है, लेकिन अगर आप मैन्युफैक्चरर को इन्वॉल्व कर लेंगे बीच में तो आपका ये चेन ब्रेक हो जाएगा, क्रेडिट नहीं मिलेगा आपको। किसी दूसरा स्टेट से खरीद के तो उसका भी क्रेडिट आपको नहीं मिलेगा। लेकिन अगर मान लो ऐसा होता, रिवर्स होता, जैसे ए वेस्ट बंगाल में है और बी भी वेस्ट बंगाल में है, नहीं वेस्ट बंगाल का नॉर्मल ट्रेडर है ये, जिसका सेलिंग प्राइस 100 है, तो ये वैट लेगा 10%, 110, राइट। इसका परचेज प्राइस 100 माना जाएगा, वैल्यू एडिशन 20। अभी इसने सी ऑफ उड़ीसा को बेचा है, तो अगेन ये इंटरस्टेट हो गया ना, अच्छा यहां पे देखो मैंने परचेज में टैक्स पेड को ऐड नहीं किया क्योंकि परचेज वाला टैक्स वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट को गया है, तो मेरे को उसका क्रेडिट मिल जाएगा, आईटीसी अवेलेबल, आईटीसी इज अवेलेबल, लेकिन मैं यहां पे आगे इंटरस्टेट बेच रहा हूं तो मेरा यहां पे सीएसटी लगेगा 2% का, 122.4। अच्छा ये सीएसटी किसको पे करना है? पेबल टू वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट, क्योंकि यहां से मूवमेंट कमेंस हुआ है, हम सी ऑफ उड़ीसा को बेच रहे हैं, आई एम सेलिंग टू सी ऑफ उड़ीसा, सो मूवमेंट हैज कमेंस्ड, राइट। सो नाउ द वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट से CST payable to me is how much? 2.4. Now already purchase करते वक्त you paid me VAT. Collection तो मेरे पास में है ना, नाम अलग अलग है तो क्या हुआ, right? तो हम तुमको credit दे देंगे, तो 7.6 का या तो ये carry forward हो जाएगा या ये refund हो जाएगा। अलग अलग state government का अलग अलग norms है इसके regarding, कि अगर excess input tax credit है तो उसका क्या availability होगा, आइदर कैरी फॉरवर्ड और रिफंड। तो ये सारा केसेस आप लोगों को ध्यान देना है, राइट, यू नीड टू वर्क ऑन ऑल दीज केसेस। सेल्स टैक्स में सेम गवर्नमेंट होने के बावजूद भी टैक्स ऑन टैक्स था, कैस्केडिंग इफेक्ट, इसलिए बहुत ज्यादा ह्यूज टैक्स इवेजन, यहां पे ह्यूज टैक्स इवेजन, टैक्स इवेजन वॉज एट इट्स पीक, स्टेट गवर्नमेंट को बहुत लॉस हो रहा था, इसलिए वैट लाया गया। तो वैट आने से कैस्केडिंग इफेक्ट हट गया क्योंकि इनपुट टैक्स क्रेडिट आपको मिलने लगा, राइट, प्राइसेस बिकेम न्यूट्रल, बट स्टिल देयर वॉज अ प्रॉब्लम, बिकॉज वैट से आप स्टेट का विदिन का प्रॉब्लम तो आप सॉल्व कर लिया, लेकिन सेंट्रल और स्टेट अभी भी आपसरी में एक नहीं आया था, राइट। यू कैन सी ये सेंट्रल गवर्नमेंट को जा रहा है, ये स्टेट गवर्नमेंट को जा रहा है, तो स्टेट गवर्नमेंट विल नॉट गिव क्रेडिट ऑफ टैक्स पेड टू सेंट्रल गवर्नमेंट, वाइस वर्सा ऑल्सो, सेंट्रल भी नहीं देता था स्टेट का, तो ये प्रॉब्लम था। फर्दर
सीएसटी वॉज एन सेंट्रल एक्ट, सेंट्रल सेल्स टैक्स, इट द पावर वॉज विथ सेंट्रल गवर्नमेंट, बट सिंस टैक्स कलेक्शन वॉज डन बाय स्टेट तो अगेन दैट प्रॉब्लम रिमेन्ड, हटा नहीं वो प्रॉब्लम, इसलिए सीएसटी को बोलते हैं नॉन वैटेबल, नो इनपुट अवेलेबल। तो मैं इंटरस्टेट खरीद के इंट्रा बेच रहा हूं, आई परचेज इंटरस्टेट, आई सोल्ड इट विद इन, तो जो मैं पे किया वो दूसरा गवर्नमेंट को पे किया हूं परचेस करते वक्त, तो मेरे को क्रेडिट नहीं मिलेगा। लेकिन अगर मैं विद इन खरीद के इंटरस्टेट बेचूं, खरीद के इंटरस्टेट बेचूं, तो मेरे को क्रेडिट मिलेगा, बिकॉज जो परचेस करते वक्त टैक्स दिया वो इस गवर्नमेंट को दिया, और इंटरस्टेट में भी टैक्स कलेक्शन इसी गवर्नमेंट का है, तो सेट ऑफ दे देगा वो लोग। अब एक्सेस का जो है वो हर स्टेट लेजिस्लेशन का अपना अपना नॉर्म्स था, कोई स्टेट लेजिस्लेशन ये बोलता था कि इसको कैरी फॉरवर्ड कर दो, आने वाला पेबल में सेट ऑफ करेंगे, कोई बोलता था रिफंड कर दो, कोई बोलता था कुछ नहीं होगा, राइट? तो सर इतना ज्यादा कंफ्यूजन, मैंने तो समझा दिया बिकॉज आई एम क्लियर विद द कॉन्सेप्ट, बट तुम लोग जब इन सारे एग्जांपल्स को अपना अपना अलग अलग तरीके से देखेगा तो भैया रिफॉर्म्स का तो दरकार था। वो देखेगा ओडिशा वाला का परचेस प्राइस तो 122.4, क्योंकि ओडिशा वाला अगर विदिन भी बेचता है तो उसको तो क्रेडिट नहीं मिलेगा ना सीएसटी का, राइट? अभी गुड्स एंड सर्विसेज भी इंटीग्रेटेड नहीं था, गुड्स एंड सर्विसेज भी इंटीग्रेटेड नहीं था, एक्साइज का सर्विस टैक्स का, सर्विस टैक्स का एक्साइज के साथ भी, क्योंकि दोनों सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में था, लेकिन वो सेट ऑफ वाला चीज एप्लीकेबल नहीं था। जैसे मान लो मैंने ए, ए का सेलिंग प्राइस 100 है, ये मैन्युफैक्चरर है, इसने एक्साइज ड्यूटी दिया मान लो 20%, 20, तो 120 हो गया, सेलिंग प्राइस इंक्लूडिंग ईडी। बी भी एक मैन्युफैक्चरर है, ठीक है, इसका परचेस प्राइस था 100, अच्छा एक मैन्युफैक्चरर को ईडी अगर वो दूसरा वाले को दिया तो उसका सेंडवैट मिलता था, यहां पे सेंडवैट बोलते हैं इसको अपने, सेंडवैट मींस इनपुट टैक्स क्रेडिट ऑफ एक्साइज ड्यूटी, सेंडवैट, ऑन वैट नहीं है, सेंट्रल वैट, दिस इज सेंडवैट। अभी क्या है, मैंने एक वैल्यू एडिशन किया है, आई हैव अवेल्ड सम सर्विसेज, ठीक है, उस सर्विस को अवेल करने में मेरा वैल्यू ऑफ सर्विस था 50 एंड इसमें मेरा सर्विस टैक्स था 10%। मैं अगर सर्विस अवेल किया तो मैं सर्विस टैक्स दूंगा ना, तो मेरा वैल्यू एडिशन 55, मतलब सर्विस टैक्स पेड ऑन इंपोर्ट ऑफ सर्विस, मैं तो रिसिपिएंट हूं, उसका भी क्रेडिट नहीं मिलता था, नो क्रेडिट फ्रॉम एक्साइज ड्यूटी। अब तुम बोलेगा सर ईडी वॉज कलेक्टेड बाई, सर्विस टैक्स इज ऑल्सो कलेक्टेड बाई सेंट्रल गवर्नमेंट, दोनों ही सेंट्रल गवर्नमेंट, बट गुड्स एंड सर्विसेज इंटीग्रेटेड नहीं था, इसीलिए मैं जो सर्विस अवेल किया हूं उस पर जो मैं जीएसटी में, उस पर जो मैं सर्विस टैक्स पे किया हूं वहां पर भी मेरे को क्रेडिट नहीं मिल रहा है।
मेरा आउटपुट ईडी कितना है? लेस देन वैट, मतलब एक गवर्नमेंट दूसरा का तो देता नहीं था। फर्दर अगर एक गवर्नमेंट गुड्स पे अलग लगा रहा है, सर्विसेज पे अलग लगा रहा है, तो उसका भी आपसरी में नहीं देता था। ठीक है, और देर इज वन कॉमन अकाउंटिंग ट्रीटमेंट, मैं उसके बारे में डिस्कस नहीं किया बट आप लोगों को मालूम होगा, टैक्स पेड ऑन परचेज ऑब्लिक परचेज ऑफ गुड्स और इंपोर्ट ऑफ सर्विसेज, नो क्रेडिट अवेलेबल, देन कॉस्ट एज पर AS2 अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 2 के हिसाब से उसको कॉस्ट मान लिया जाता है। तो जैसे सर्विस टैक्स जो मैंने सर्विस इंपोर्ट किया उस पर जो 5 रुपया का सर्विस टैक्स दिया, इसका क्रेडिट नहीं मिलेगा एक्साइज ड्यूटी के साथ, सो इन दैट केस इट इज ट्रीटेड एज माई कॉस्ट। ईडी का ईडी के साथ मिलेगा, इसलिए इसको यहाँ पे कॉस्ट में नहीं पकड़ा। राइट, ये टैक्स मैंने वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट को दिया है, और अब जो टैक्स सेल में मैं दूंगा वो भी वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट को देना है, तो से इनपुट टैक्स क्रेडिट अवेलेबल, इसलिए इसमें कॉस्ट में ऐड नहीं हुआ। तो कॉमन अकाउंटिंग ट्रीटमेंट है। तो इतना सारा प्रॉब्लम्स था, और फर्दर देखो एडमिनिस्ट्रेशन में कितना ज्यादा प्रॉब्लम है, कितना प्रॉब्लम है कि नहीं है। अच्छा, मैन्युफैक्चर सेल कितना कंफ्यूजन है, मैन्युफैक्चर का ईडी उसका अलग, सेल्स टैक्स का सेल्स टैक्स वैट उसका अलग, सर्विसेज अगर मैं प्रोवाइड करता हूं तो उसके लिए सर्विस टैक्स अलग, कितना सारा टैक्सेशन का एडमिनिस्ट्रेशन। मेरा कॉस्ट ऑफ मेंटेनिंग बुक्स ऑफ अकाउंट्स वाज वेरी हाई। शुरू के दिनों में जब जीएसटी आया, इट वॉज लाइक कि थोड़ा हिंड्रेंसेंस हुआ था ड्यू टू समवेयर अग्रीइंग समवेयर नॉट अग्रीइंग बिकॉज ऑफ एनी पॉलिटिकल रीजन। राइट, इफ सम गवर्नमेंट वॉन्ट्स टू डू सम एक्ट, सो दूसरा गवर्नमेंट बट ऑब्वियस है दे विल ट्राई टू रेस्ट्रिक्ट देम। फर्दर जीएसटी को जब वो लोग इम्प्लीमेंट किया तो इतना सारा लिंकिंग देख रहा है, क्रेडिट मिलेगा नहीं मिलेगा। राइट, अभी जीएसटी आने से क्या हुआ? अच्छा, फर्दर एक चीज और मैं बताता हूं, डबल टैक्सेशन कैसे होता था। जैसे ये तो क्रेडिट नहीं मिलेगा, ठीक है समझ में आया, डबल टैक्सेशन कैसे हुआ। सपोज मैं मैन्युफैक्चर कर रहा हूं, आई एम एंगेज्ड इन मैन्युफैक्चर, तो मेरा सेलिंग प्राइस है 100। राइट, आई परचेज रॉ मटेरियल, आई डिड सम प्रोसेस, आई कन्वर्टेड इन टू फिनिश गुड्स एंड देन आई एम सेलिंग। तो नाउ यू सी दैट आई एम डूइंग टू टाइप्स ऑफ एक्टिविटी, एक मेरा प्रोसेसिंग है एक मेरा सेलिंग है। सो इस पे आई शुड पे ईडी एंड इस पे आई शुड पे वैट। तो होता क्या था, सेलिंग प्राइस पे पहले ईडी कैलकुलेट होगा 10% का, 110 आया, अब इस पे सेल्स टैक्स या वैट कैलकुलेट होगा। तो देखो यहां पे डबल टैक्सेशन हो रहा है ना, मतलब एक ही ट्रांजैक्शन पे ईडी भी देना पड़ रहा है वैट भी देना पड़ रहा है। जैसे मैंने यहां पे इन माय अर्लियर कैलकुलेशन, जैसे यहां पर भी सेल्स टैक्स आना चाहिए था, मैंने दिखाया नहीं बिकॉज आई वाज एक्सप्लेनिंग समथिंग एल्स। एक और ट्रांजैक्शन था, हाँ मैन्युफैक्चर वाला, हाँ इसमें भी सेल्स टैक्स आना चाहिए था। राइट, तो ये भी एक प्रॉब्लम था डबल टैक्सेशन। प्रॉब्लमेटिक है, प्रॉब्लमेटिक है बेटा,
कैस्केड मतलब टैक्स ऑन टैक्स, एंड ओवरलैपिंग मीन्स टैक्स इवेजन, यू आर नॉट पेइंग टैक्स, यू आर जस्ट फ्रॉम द बेसिक. अच्छा, जीएसटी को अगर अवॉइड करना है तो बेसिक एंट्री से, राइट फ्रॉम ग्रोइंग ऑफ क्रॉप्स से फॉर एग्जाम्पल, वहां से आपको कैश में सौदा करना पड़ेगा. तो अगेन यू माइट गेट कॉट व्हेन देयर इज अ मूवमेंट ऑफ गुड्स इन द हाईवे. नाका पे चेकिंग वगैरह होता है ना आपका, वो वेबिल वगैरह सब कुछ चेक करेगा, एंड वो वेबिल भी आपका जीएसटी ऑनलाइन पोर्टल से आपको जनरेट करना पड़ेगा. सर पार्क स्ट्रीट में एक रूम में मैन्युफैक्चर करते हैं, पार्क स्ट्रीट में ही बगल वाला बिल्डिंग में बेच देते हैं, यू कैन अवॉइड जीएसटी. पार्क स्ट्रीट में मैन्युफैक्चर करे, दिल्ली का चांदनी चौक में बेच रहे हैं, कैसे जाएगा गुड्स? पॉकेट में डाल के लेके जाओगे? नॉट पॉसिबल. तो इतना सारा प्रॉब्लम्स अब आता है जीएसटी, देख के मन खुश हो जाएगा, राइट? इतना सारा प्रॉब्लम्स है ना, देयर आर सो मेनी प्रॉब्लम्स. जीएसटी में भी ऐसा बात नहीं है कि प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम है, बट इट हैज बीन ब्यूटीफुली केटर्ड. अभी मैं आपको एक बहुत सिंपल सा एग्जांपल दूंगा जिसमें मैं सारा प्रॉब्लम्स जो भी हुआ ना, एवरीथिंग विल बी टेकन केयर. अभी देखो जीएसटी में क्या होता है. ए, ये मैन्युफैक्चरर भी है, सेल भी कर रहा है, मतलब मैन्युफैक्चर करके ये सेल कर रहा है, प्रॉब्लम नहीं है. इसका सेलिंग प्राइस 100. अब अगर मैं तुम्हारा पहले वाला एग्जांपल के हिसाब से जाऊं, तो सिंस मैन्युफैक्चर है तो सेंट्रल गवर्नमेंट विल कम इनटू पिक्चर, और सेल है तो स्टेट गवर्नमेंट शुड कम इनटू पिक्चर. अगर मैन्युफैक्चर नहीं भी है, अगर मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी नहीं भी है, तो ओनली स्टेट गवर्नमेंट विल कम इनटू पिक्चर. प्रोवाइडिंग ऑफ सर्विस है तो ओनली सेंट्रल गवर्नमेंट विल कम इनटू पिक्चर. एग्जिस्टिंग का बात करते हैं, फर्क नहीं पड़ता. अभी एक ट्रांजैक्शन पे दोनों अपना टैक्स लगाएगा डिवाइड करके. तो इसमें क्या होता है, जीएसटी आने से कुछ कुछ प्रोडक्ट का प्राइस बहुत ज्यादा हाइक हो गया, कुछ कुछ प्रोडक्ट का प्राइस बहुत ज्यादा लो हो गया. जैसे मैं आपको समझाता हूं, पहले मैं आपको कैलकुलेशन दिखाऊंगा. अभी ये मैन्युफैक्चर भी है, सेल भी है, मैं मैन्युफैक्चर करके सेल कर रहा हूं, तो मेरे को पहले, अगर मैं एग्जिस्टिंग का बात करूं, तो मेरे को ईडी देना था 10% और वैट देना था 10%. लेट अस अज्यूम मेरे को क्या देना था, ईडी 10%, वैट 10%. जस्ट मैं आपको पहले वाला एग्जांपल दिखा रहा हूं. तो अभी क्या इसमें सेंट्रल गवर्नमेंट बोला हम जीएसटी लगाएंगे 18%, मतलब 18 मतलब 9, तो सेंट्रल गवर्नमेंट बोला हम 9% जीएसटी लगाएंगे. अच्छा, स्टेट गवर्नमेंट बोला हम भी 9% जीएसटी लगाएंगे. ओके, गौर करो. सबसे पहला, इसमें पहले सेंट्रल गवर्नमेंट लगाता था, फिर टोटल वैल्यू पे स्टेट गवर्नमेंट लगा रहा था, तो अगेन टैक्स ऑन टैक्स था यहां पे. इट वाज टैक्स ऑन टैक्स, बट यहां पे ऐसा नहीं है. जो वैल्यू ऑफ सप्लाई है, जो वैल्यू ऑफ गुड्स है, सप्लाई, यहां पे सप्लाई क्यों बोला जाता है, गुड्स के लिए भी सप्लाई बोला जाएगा, सर्विसेज के लिए भी सप्लाई बोला जाएगा, राइट? तो यहां पे जो वैल्यू है उसी पे लगेगा सीधा. तो 118 है ना, तो 9, 9, 18 होता है और 10, 10, 20 होता है. तो इस केस में जीएसटी आने से फायदा हो गया, प्रोडक्ट का प्राइस कम हो गया, हाँ या ना? लेकिन अगर मैं ये वाला केस बताऊं, जैसे ये वाला, मैं खाली सेलिंग में हूं, आई एम ओनली इन टू सेलिंग,
ठीक है, तो मेरे को तो खाली वैट देना है, मतलब आई वॉज ओनली अंडर ज्यूरिस्डिक्शन ऑफ स्टेट गवर्नमेंट. नाउ ड्यू टू इंट्रोडक्शन ऑफ जीएसटी, नाउ विद द इंट्रोडक्शन ऑफ जीएसटी, नाउ व्हाट इज हैपनिंग, आई हैव टू पे टू सेंट्रल गवर्नमेंट एज वेल, सो ऑटोमेटिकली आई एम कमिंग अंडर द परव्यू ऑफ बोथ सेंट्रल एंड स्टेट. तो आई वॉज अनहैपी. Why there was a protest regarding GST? This was the reason. इसीलिए government क्या किया? Government बोला आपका turnover कितना है? My turnover is 75 lakh. My turnover is 75 lakh or 50 lakh. Oh, you are a small businessman. Okay, I'm going to give you some relief. We will talk about those relief later on. Why there was a protest with respect to certain industries? This was the reason. अगर मैं manufacturer sale में तो problem नहीं है, मेरे को तो ED भी देना था, sales tax भी देना था, तो उस हिसाब से देखा जाएगा तो मेरा price तो neutral हो गया है, rather 3 रुपया कम हो गया है. But अगर मैं खाली seller हूँ, if I'm only the seller, I'm doing trading, तो मैं पहले खाली state government के purview में था. I was only under the purview of state government. Now I have come into the purview of central government as well due to introduction of this GST. So automatically I will protest against this GST reform. But ये कितना खूबसूरत है, right? इसको कोई particular sector को रख के नहीं किया गया, overall किया गया, जैसे कि पूरा tax regime simple हो जाए. अभी हम लोग B का position देखते हैं. B का purchase 100 माना जाएगा, because credit of CGST and SGST is available. Plus, मैंने एक value addition किया है. मतलब I have imported service. कोई भी case, हम तो normal समझा रहे हैं. GST का example दे रहे हैं. इंपोर्ट ऑफ सर्विस, देयर इज एन इंपोर्ट ऑफ सर्विस, इसका वैल्यू 50 है, ठीक है. तो इस पे भी मैंने जीएसटी दिया होगा सामने वाले को, सी जीएसटी एस जीएसटी 18% तो 4.5 4.5 99, 59 आ रहा है, बट यहां पे मैं 50 लिखूंगा क्योंकि इसका क्रेडिट मेरे को मिलेगा. Now the selling price is 150. Yes or no? Is that fine? So 9% के हिसाब से कितना आ रहा है? 13.5. We have assumed GST rate 18%. तो आधा आधा लगाएगा सब कोई. So this is coming to 177. Selling price. Including GST. Now listen. अभी best part देखो. CGST, SGST, output tax 13.5. Less input tax credit, ठीक है. मेरे को ये 9-9 का क्रेडिट मिलेगा, है ना, और ये 4.5 4.5 का क्रेडिट मिलेगा, तो 9-9 इसका क्रेडिट मिला मेरे को,
less ITC of service, import of service, price दोनों का same है बोल के 0-0 आ रहा है. See the best part. अच्छा, सर्विस का जो टैक्स दिया उसका क्रेडिट भी आप इसके साथ ले लिया, एक्साइज ड्यूटी का भी आप ले लिया. जैसे मैं खाली सेलर हूं तो इससे आपको, अगर मैं पहले का सिस्टम में रहता तो सेलर मतलब वैट, ट्राई टू अंडरस्टैंड, तो वैट के साथ तो खाली वैट मिलना चाहिए, बट अभी तो वो कॉन्सेप्ट है नहीं ना, अभी तो वो कॉन्सेप्ट है ही नहीं. राइट, कोई भी मेरा आउटपुट टैक्स हो, इनपुट टैक्स मेरे को मिल जाएगा. हाँ, एक चीज है इसमें भी, ये चीज रूल अप्लाई करेगा, सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट को दिया हुआ टैक्स का सेट ऑफ नहीं देगा, मतलब सीजीएसटी का सीजीएसटी के साथ ही मिलेगा और एसजीएसटी का एसजीएसटी के साथ ही मिलेगा. अभी भी ये वाला चीज नहीं है, नहीं तो फिर कमाएंगे कैसे. तो सर आप अभी क्या है, मैन्युफैक्चरर हो आप, सर्विस प्रोवाइडर हो आप, सर्विस इंपोर्ट किए हो आप, सेल किए हैं आप, कुछ भी किए हैं, समड अप सिंपल, हमको दिमाग ही नहीं लगाना है. सर ये गुड्स का है, ये क्रेडिट गुड्स का है, ये सर्विस का है. सर आप गुड्स का टैक्स के साथ सर्विस इंटीग्रेटेड हो गया ना आप, तो गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स. मतलब सिंपल सा बात है, आउटपुट टैक्स अगर सर्विस का है, मतलब आई एम द प्रोवाइडर ऑफ सर्विस, इससे हम इनपुट टैक्स क्रेडिट ऑफ सर्विस भी ले सकते हैं. क्योंकि बहुत बार क्या होता है, सर्विस प्रोवाइड करने के लिए हमको, सपोज मान लो हम तुम लोग को पढ़ा रहे हैं तो तुम लोग से आउटपुट जीएसटी ले रहे हैं, और हम कहीं से पढ़ के आके तुम लोग को पढ़ा रहे हैं तो उसको जीएसटी दिया है, तो वो मेरा इनपुट क्लेम करेंगे, माइनस इनपुट टैक्स क्रेडिट ऑफ गुड्स. पढ़ाते वक्त हम तुमको कोई बुक्स दे रहा है उसमें हम जीएसटी पे किया है, उसका क्रेडिट भी ले लेंगे. मतलब सर्विस का साथ जरूरी नहीं है सर्विस का, लेकिन एक चीज याद रखना, सेंट्रल का सेंट्रल देगा, स्टेट का स्टेट देगा, वो अभी भी है. सो दिस इज द एंटायर आइडिया ऑफ जीएसटी. ये जीएसटी को लाने का सबसे बड़ा मकसद क्या था वो मैंने आपको समझा दिया है. जैसे यहां पे गुड्स का गुड्स के साथ मिल रहा, समझ में आ रहा, गुड्स का सर्विस, सर्विस का इनपुट गुड्स से ले सकते हैं आप, लेकिन ये आपको बाइफर्केशन, इसका अपना अलग होगा, इसका अपना अलग होगा, क्रॉस नहीं होगा कभी भी. क्रॉस तो पहले भी नहीं होता था, अभी भी नहीं होता है. अभी सिंगल ट्रांजैक्शन टैक्स, क्योंकि हो अगर अच्छा विद इन द स्टेट अगर बेच रहे, जैसे मान लो बहुत सारा प्रोडक्ट पे जीएसटी 22.5% था, वैट वैट 22.5% था, बट जीएसटी आने से 18 हो गया. राइट, जैसे रियल एस्टेट में पहले 12% का था, अंडर कंस्ट्रक्शन प्रॉपर्टी, उसको 5 ले आया. तो जहां जहां उन लोग को लग रहा है कि नहीं, कुछ कुछ इंडस्ट्री बहुत ज्यादा सफर कर रहा है, गवर्नमेंट उसमें रिफॉर्म्स ला रहा है. अगर कोई पर्टिकुलर सेक्टर इस जीएसटी के कारण बहुत ज्यादा सफर कर रहा है, अच्छा पहले एग्जेम्पशन लिमिट क्या था, पहले एग्जेम्पशन लिमिट था फॉर सर्विस प्रोवाइडर्स खाली 10 लाख तक का, कि जो लोग का भी सर्विस प्रोवाइडर, जैसे मेरा टोटल फीस कलेक्शन 4.5-5 लाख रुपया है, तो आई डू नॉट फॉल अंडर द परव्यू एग्जिस्टिंग का बात करें तो सर्विस टैक्स. लेकिन मान लो अगर कोई 16 लाख 17 लाख है,
किसी का, तो एज पर एग्जिस्टिंग सर्विस टैक्स लॉ वो उसके अंदर में आ जाता था क्योंकि 10 लाख को एक्सीड कर रहा है, बट अभी जीएसटी में क्या हो गया, इट इज 20 लाख, तो फायदा भी हुआ है. तो व्हेन आई एम ब्रिंगिंग अ रिफॉर्म, इट विल बेनिफिट सम कैटेगरी, इट विल नॉट बेनिफिट सम कैटेगरी, बट अल्टीमेटली इट इज फॉर द बेटरमेंट ऑफ द कंट्री, वी हैव टू थिंक दैट वे. हाँ ऑब्वियसली, जहां पे अगर आपको लगेगा कि हाँ कोई लूप होल्स है, जस्ट ट्राई टू ओवरकम दैट, एंड गवर्नमेंट इज कीप ऑन डूइंग दैट टाइम टू टाइम. काफी सारा नोटिफिकेशन आया है, काफी सारा जो रिसेंट जो इनिशियल स्टेज ऑफ लॉ में था उसको चेंज करके नया लॉ बनाया गया है कि नहीं भैया ये सेक्टर को बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो रहा है. तो है ही वैसा, प्रॉब्लम नहीं है. ठीक है, आइए. So now you can just right. अच्छा, GST हमेशा value added पे लगता है, देखा जाएगा, क्योंकि आपको input tax credit मिल जा रहा है, right? तो on the value addition part you are paying GST. So goods and service tax, you can write this part is a value added tax levied on supply. Now they are using the word supply. This is very important, right? It can be supply of goods or services or both. And you do not have to worry whether it is manufacture, sale or providing of services. Right, so GST is levied on value-added tax. Right, it is levied on supply of goods, services, or both. It is only on the value addition part. क्योंकि input tax credit आपको मिल जाता है purchase का. Continuous chain of tax credit, you get it. No problem. It is the final consumer who bears the GST. जो chain का last बंदा होगा, right? Chain में जो last खड़ा होगा, जैसे यहाँ पे chain में last है consumer. It is sold to consumer. तो consumer को total पर, क्योंकि consumer आगे further resale नहीं कर रहा है, वो consume करने के लिए है. तो ये सब उसको 27 रुपया उसका खर्चा हो गया, लेकिन मैं जो 18 दिया हूं ये मेरे लिए एक्सपेंस नहीं है, क्योंकि आई एम गेटिंग द क्रेडिट ऑफ दैट, आई एम रीसेलर, आई एम रिटेलर. सो जो सप्लाई चेन में जो लास्ट में होगा, हु दैट पर्सन हैज टू बियर, बिकॉज इनडायरेक्ट टैक्स का खासियत यही है, आई विल कलेक्ट टैक्स फ्रॉम यू एंड देन पे टू द गवर्नमेंट. इफ आई हैव सम इनपुट टैक्स क्रेडिट आई विल अवेल एंड पे द नेट अमाउंट, राइट? टैक्स कैस्केडिंग इफेक्ट नहीं है. ये सब आप लोग पॉइंट्स फॉर्म में लिख लीजिए. जीएसटी इज अ वैल्यू एडेड टैक्स, वैल्यू एडिशन पे लगता है. कंटिन्यूअस चेन ऑफ टैक्स क्रेडिट, देन अल्टीमेटली इट इज बॉर्न बाय द फाइनल कंज्यूमर, नो कैस्केडिंग इफेक्ट. दे हैव एक्सप्लेन्ड अस विद एन हेल्प ऑफ एग्जाम्पल, राइट? आपको क्रेडिट मिलता ही जाएगा. They haven't shown the breakup of CGST and SGST out here. मतलब नो नो होगा, तो अकॉर्डिंगली आपको दोनों का अलग अलग पेमेंट होगा. जब आप जीएसटी पोर्टल में when you show this breakup and all, जब जीएसटी का रिटर्न फाइलिंग वगैरह करना पड़ता है, तो उसमें यू हैव टू शो द ब्रेकअप, सी जी एस टी इतना, एस जी एस टी इतना, सी जी एस टी का इनपुट इतना, एस जी एस टी का इनपुट इतना. अल्टीमेटली द टोटल टैक्स इज बॉर्न बाई द कंज्यूमर, राइट? Now, this is a very important question. The need for GST, what was the problem? Basically, they have discussed all the problems of the existing indirect tax regime, earlier tax regime, right? तो जो मैंने आपको पूरे help of examples के साथ में बता दिया है, right? Same transaction was, उस पे service tax भी लग रहा है, VAT भी लग रहा है, जैसे मैंने आपको दिखाया
सेम ट्रांजैक्शन पे एक्साइज भी लग रहा है और जैसे सॉफ्टवेयर वॉज सब्जेक्टेड टू बोथ वैट एंड सर्विसेज क्योंकि इट्स प्रोवाइडिंग ऑफ सर्विसेज इनटैंजिबल्स है. राइट वैट से आपको सेंडवैट का क्रेडिट नहीं मिलता है मैंने आपको जस्ट दिखाया. राइट यू ओनली गेट क्रेडिट ऑफ टैक्स पेड टू द सेम गवर्नमेंट. राइट सो ये सब चीज आई हैव एक्सप्लेन्ड यू विद द हेल्प ऑफ एग्जांपल. दोनों का सेटअप आपसरी में वॉज नॉट पॉसिबल एंड लॉट ऑफ टैक्स हैज बीन सबसम्ड. राइट goods was not integrated with services that also has been done. I have already told you CST was non-vatable. So another there was a problem. Okay. Now, अब हम लोग बात करेंगे जो GST का मैंने बताया इस बीमारी का इलाज था GST, right? And हम लोग इंडिया में ड्यूअल सिस्टम ऑफ जीएसटी फॉलो करते हैं सेम ट्रांजैक्शन पे. राइट वी आर कवरिंग बोथ गुड्स एंड सर्विसेज टुगेदर इसलिए इसका नाम है जीएसटी पड़ा गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स एंड इट वाज साइमल्टेनियस इंट्रोडक्शन एट बोथ सेंटर एंड स्टेट लेवल. राइट तो हमारे यहाँ पे ड्यूअल एस्पेक्ट फॉलो होता है सेट ऑफ रिलीफ ये सब चीज मैंने आपको बता दिया है. यू नीड टू गो थ्रू. Okay. Now I've already told you it's dual GST. No need to explain you further. तो अभी क्या हो रहा है? मैंने already आपको बता दिया है कि state government manufacture पे tax कर रहा है और central government भी sale पे tax लगा रहा है. Right? दोनों जन साइमल्टेनियसली लेवाई करता है. स्टेट एंड सेंटर साइमल्टेनियसली टैक्स गुड्स एंड सर्विसेज. नाउ सेंटर हैज द पावर टू टैक्स सेल्स मतलब इंटर स्टेट सेल होगा तो इंट्रा स्टेट सॉरी क्योंकि इंटर स्टेट तो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में ही पावर था बट कलेक्शन वॉज डन बाई द स्टेट गवर्नमेंट फ्रॉम वेयर द मूवमेंट ऑफ गुड्स आर कमेंसिंग. एंड स्टेट्स भी अब सर्विसेज पे भी टैक्स लगा रहा है. राइट तो एक तो ये हो गया बेसिक फीचर एक ड्यूअल जीएसटी फॉलो होता है. नाउ दिस इज समथिंग वेरी इंपॉर्टेंट. अलग अलग टाइप का जीएसटी है डिपेंडिंग अपॉन कि आपका मूवमेंट ऑफ गुड्स कहां से कहां कमेंस हो रहा है. राइट तो ये मैं आपको बताना चाहूंगा. नाउ जीएसटी इज अ डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स. राइट यू कैन राइट दिस पॉइंट. GST is a destination based tax. सारे transactions पे लगता है. Which transaction which is involving supply of goods or services or both. But there are some exceptions. We will talk about that later on in the next session when we deal with. जरूरी नहीं है सारा supply comes under the taxable event. Right? जरूरी नहीं है कि consideration हो तभी वो taxable event में आएगा. काफी सारा चीज हम लोग देखेंगे. राइट इवन इफ देर इज नो कंसिडरेशन बट इट हैज कम अंडर द टैक्सेबल इवेंट तो दिस सप्लाई विल बी स्टडीड इन डिटेल. ये मेन है सप्लाई. राइट सो जीएसटी इज अ डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स. इट इज एप्लीकेबल ऑन ऑल ट्रांजैक्शंस इन्वॉल्विंग सप्लाई. नाउ वी आर नॉट गोइंग टू यूज द वर्ड मैन्युफैक्चर सेल और प्रोवाइडिंग ऑफ सर्विसेज. सिंपल हम लोग सप्लाई. अच्छा इनडायरेक्ट टैक्स में एक अभी भी सबसम नहीं हुआ है दैट इज कस्टम ड्यूटी. कस्टम ड्यूटी हैज नॉट बीन सबसम्ड विद जीएसटी बिकॉज वो एक्सपोर्ट इंपोर्ट से डील करता है. तो अगेन एक आपका वो चीज है डबल टैक्सेशन वाला पॉइंट अभी भी थोड़ा सा रह गया है. काफी सारा कंट्रीज में भी अभी तक कस्टम को दे हैवंट इंटीग्रेटेड विद देयर जीएसटी लॉ. राइट सो बट कुछ हद तक प्राइसेस हैव बिकम न्यूट्रल. No, but ultimately I will collect. If I am exporting goods, so I will collect. I can, instead of collecting custom duty, I can impose GST.
इफ यू कोलैबोरेट, जैसे हमारा डायरेक्ट टैक्स में है, डायरेक्ट टैक्स में वी हैव डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस अग्रीमेंट DTAA. उसमें क्या होता है, वन कंट्री हैज अग्रीमेंट विद अनदर कंट्री कि अगर मान लो कोई एक बंदा है फ्रांस में जाके वो कमाया, तो फ्रांस गवर्नमेंट को वो ऑलरेडी 15% टैक्स दे चुका है. अभी मान लो वो इंडिया में अगर वो इनकम को लेके आता है एंड वही इनकम अगर वो इंडिया में कमाता तो उसको 10% देना पड़ता. तो सिंस ही हैज ऑलरेडी पेड 15% तो इंडियन गवर्नमेंट उससे कुछ नहीं मांगेगा. लेकिन अगर वही इनकम इंडिया में 20% से टैक्स है तो 5% उसको और देने बोला जाएगा. सो दिस इज DTAA अग्रीमेंट, जो डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस अग्रीमेंट. ये हमारा डायरेक्ट टैक्स में है बट द सेम हैज नॉट बीन इंटीग्रेटेड विद इनडायरेक्ट टैक्स रिजाइम, इसलिए हमारा कस्टम्स अलग से है और GST अलग है. नाउ तो काफी सारा GST है, समझना पड़ेगा हम लोगों को. एक है हमारा CGST विच इज लेवाइड एंड कलेक्टेड बाई सेंट्रल गवर्नमेंट, राइट. वन यू हैव, सो व्हाट आई वॉज टॉकिंग अबाउट द वेरी फर्स्ट पॉइंट, ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है. GST इज अ डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स एप्लीकेबल ऑन ऑल ट्रांजेक्शन्स, एनी काइंड ऑफ सप्लाई ऑफ गुड्स सर्विसेज और बोथ, बट देर आर सम एक्सेप्शंस विच वी विल टॉक, राइट. और यहाँ पे देखो लिखा है फॉर अ कंसिडरेशन, द कंसिडरेशन कैन बी गिवन बाई द पार्टी ऑफ रिसिपियंट और इट कैन बी गिवन बाई अ थर्ड पार्टी, बट देर आर सम एक्सेप्शंस, टाइम टू टाइम हम लोग बात कर लेंगे. तो GST इन इंडिया कितना टाइप का है देखो आप लोग देख सकते हैं. एक है आपका CGST which is levied and collected by central government, SGST which is levied and collected by state government. So you have CGST, we have SGST. Now some union territories have their own legislation. सम यूनियन टेरिटरीज हैव देयर ओन लेजिस्लेशन. उनका जैसे क्या होता है, पहले क्या था, ईडी का लॉ सेंट्रल बनाया, वैट का लॉ स्टेट्स बनाया. पहले क्या होता था, ईडी का लॉ सेंट्रल बनाया, एक्साइज ड्यूटी, वैट का लॉ स्टेट बनाया, सर्विस का लॉ भी सेंट्रल बनाया. वो फाइनेंस एक्ट 1994 में इनबिल्ट, उसका अलग से कोई लॉ नहीं बनाया था. पहले क्या था, गवर्नमेंट एक दो सर्विस को टैक्सेबल किया, तो सोचा एक दो सर्विस के लिए क्या हम लोग अलग से लॉ बनाएंगे, एक लॉ बनाने का भी तो खर्चा है ना. तो फाइनेंस एक्ट 1994 में लिख दिया, दोज हु आर प्रोवाइडिंग सर्विसेज रिलेटेड टू टीचिंग और एडवोकेटी या कोई भी टाइप का डॉक्टर्स, इन लोग को सर्विस टैक्स देना है. धीरे धीरे वो लोग क्या किया, 2 से 4, 4 से 8, 8 से 16, धीरे धीरे वो उसी एक्ट में वो इन दे स्टार्टेड इंक्लूडिंग द सर्विसेज. तो उसे वो बहुत बल्की हो गया, तो अगेन वो एडमिनिस्ट. अच्छा, इनफैक्ट सर्विस टैक्स का सारा मैटर सेंट्रल बोर्ड ऑफ एक्साइज एंड कस्टम ही देखता था. जैसे डायरेक्ट टैक्स का सारा मैटर CBDT देखता है, सेंट्रल बोर्ड ऑफ डायरेक्ट टैक्सेस, वैसे इनडायरेक्ट टैक्स का सारा मैटर सेंट्रल बोर्ड ऑफ एक्साइज एंड कस्टम. तो सर्विस टैक्स का भी सारा मैटर कौन देखता था, CBEC देखता था, सेंट्रल बोर्ड ऑफ एक्साइज एंड कस्टम. बट उसके लिए अलग से कोई लॉ नहीं बनाया था. तो 1994 में दे स्टार्टेड डिसाइडिंग कि चलो ठीक है सर्विसेज पे भी टैक्स लगाओ. तो धीरे धीरे 2 से 4, 4 से 8, तो धीरे धीरे बड़ा होता गया, फिर 200-500 सर्विस तक पहुंच गया, राइट. तो एक्साइज का अपना लॉ है, सेंट्रल गवर्नमेंट बनाया, स्टेट का अपना अपना लॉ है वैट के लिए. तो यहां पर भी क्या बोल रहा है, यूनियन टेरिटरी का अगर अपना लेजिस्लेशन बनाया हुआ है तो दैट विल बी रिगार्डेड एज अ स्टेट. हाउ दे हैव डिवाइडेड द यूनियन टेरिटरी, जैसे अंडमान एंड निकोबार है, लक्षद्वीप है, लद्दाख है, दमन एंड दीव है, नागर बोल के है, राइट, पौंडीचेरी, पुडुचेरी, राइट. सो इतने सारे यूनियन टेरिटरीज, अगर यूनियन टेरिटरीज का अपना लेजिस्लेशन है. अच्छा, यहां पे क्या है ना, पहले क्या होता था, एक और बात है, पहले क्या होता था, जीएसटी में इतना कुछ बोलने को, ऐसे ही हम ऐसे आगे बढ़ेंगे फिर बोलते जाएंगे. पहले क्या होता था, हर स्टेट गवर्नमेंट का अपना अपना स्टेट लॉ होता था. मतलब यू मस्ट बी नोइंग दैट देर आर वेरियस कैटेगरी ऑफ वैट. वन वॉज एग्जेम्प्टेड, वन वॉज जीरो रेटेड, वन वॉज 5%, वन वॉज 12.5, वन वॉज 30%, ऐसे
कि जो नेसेसिटी आइटम है उस पर 1% वैट लगाया जाएगा, जो लग्जरी आइटम है उस पर 20% वैट लगाया जाएगा, जो जैसे टोबैको हो गया, अल्कोहल हो गया, उस पर 30, जो भी एक्स वाई जेड हैजर्डस नेचर का है उसको 30% लगाया जाएगा, ऐसे करके। तो अगर हम किसी चीज को एग्जेम्प्टेड कैटेगरी में डाल रहे हैं, राइट, सेंट्रल गवर्नमेंट क्या किया था, 50 आइटम्स का लिस्ट दिया था, बोलता है इसमें से आप कोई भी 10 आइटम को आप एग्जेम्प्टेड कैटेगरी में डाल सकते हैं। तो मेरे स्टेट के हिसाब से अगर हम राइस को एग्जेम्प्टेड कैटेगरी में डालें तो हो सकता है दूसरा किसी और सेरेल को डाल रहा हो। तो पहले क्या था, जो स्टेट लॉज था ना, हर स्टेट अपना अपना लॉ बनाया, जैसे जीएसटी में भी यही है, बट पहले क्या होता था, बहुत ज्यादा डिफरेंस था, बट अभी वैसा नहीं है। अभी क्या है, मोटा मोटी सबका यूनिफॉर्मिटी में जा रहा है, नहीं तो फिर तो वापस से तो वही प्रॉब्लम होगा। गेटिंग माई पॉइंट? सो अगर यूनियन टेरिटरी का अपना लेजिस्लेशन है, इफ दे हैव फॉर्म देयर ओन लेजिस्लेशन, तो वो लोग स्टेट जीएसटी में आएगा, राइट? अगर यूनियन टेरिटरी का अपना नहीं है लेजिस्लेशन, तो वो लोग यूजीएसटी लगाएगा, यूनियन टेरिटरी जीएसटी। देखो यहां पे लिखा है विदाउट लेजिस्लेशन वाला यूनियन टेरिटरी, वो लोग यूजीएसटी लगाएगा, ठीक है, समझ में आ गया? तो इसमें हो क्या रहा है, ध्यान से देखो, लेट अस नाउ कम। ए ऑफ वेस्ट बंगाल, बी ऑफ वेस्ट बंगाल को माल बेचा, ठीक है, तो इसको हम लोग बोलेंगे इंट्रा, इंटर नहीं, विद इन द स्टेट हो गया ना, इंट्रा स्टेट सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विसेज और बोथ, जो भी। तो यहां पे सीजीएसटी लगेगा, उसके साथ में एसजीएसटी भी लगेगा, तो पहले मैं आपको यह दिखा देता हूं कौन कौन सा यूनियन टेरिटरी का अपना लेजिस्लेशन है। अंडमान निकोबार का नहीं है, लक्षद्वीप का नहीं है, लद्दाख का नहीं है, दादरा एंड नागर का नहीं है, दमन एंड दीव का नहीं है, और चंडीगढ़ का नहीं है। ये छह का अपना लेजिस्लेशन नहीं है, तो ये लोग, इनका अलग से एक एक्ट है, यूटीजीएसटी एक्ट, राइट? तो ये समझ में आया, ये पहला ट्रांजैक्शन। दूसरा, ए ऑफ वेस्ट बंगाल ए ऑफ जे एंड के और पुडुचेरी, कोई एक, बी ऑफ जे एंड के और पुडुचेरी, तो इनका अपना, ये यूनियन टेरिटरी है इनका अपना, दिस इज यूनियन टेरिटरी विथ लेजिस्लेशन, स्टेट और यूनियन टेरिटरी विथ लेजिस्लेशन,
सेम सेम सेम, मतलब इसके साथ इसका, अभी हम इंट्रा का ही बात कर रहे हैं, इंट्रा, आई एम नॉट कमिंग टू इंटर नाउ, यूनियन टेरिटरी विथ लेजिस्लेशन. सो दिस इज इंट्रा स्टेट. अब मैं सप्लाई बोलूंगा, सप्लाई बोलने का मतलब ये गुड सर्विसेज और बोथ, ठीक है ना. तो ये सी जी एस टी लगाएगा प्लस एस जी एस टी लगाएगा. अगर अपना लेजिस्लेशन है ए ऑफ लद्दाख, बी ऑफ लद्दाख, दिस इज यूनियन टेरिटरी विदाउट लेजिस्लेशन. तो यहां पे यूटी जीएसटी एक्ट लगाते हैं. तो दिस इज ऑल्सो इंट्रा स्टेट सप्लाई. तो यहां पे सी जी एस टी लगेगा प्लस यूटी जी एस टी लगेगा. मतलब सेंट्रल तो हर जगह है ही बेटा. ठीक है. अभी ए ऑफ वेस्ट बंगाल, बी ऑफ उड़ीसा. नाउ दिस इज इंटर स्टेट सप्लाई. तो यहां पे आई जी एस टी लगेगा, इंटीग्रेटेड जीएसटी. नहीं, और इसका पावर खाली सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में है, पावर विथ सेंट्रल, कलेक्शन बाय स्टेट फ्रॉम वेयर मूवमेंट कमेंसेस. ए ऑफ अंडमान निकोबार, बी ऑफ लद्दाख, इंटर स्टेट. आईजीएसटी ए ऑफ वेस्ट बंगाल, बी ऑफ लद्दाख, इंटर स्टेट IGST. IGST में सेंट्रल और स्टेट का ब्रेकअप नहीं है. ठीक है. अगर लोकेशन ऑफ सप्लायर और प्लेस ऑफ सप्लाई
दो अलग अलग स्टेट में है या दो अलग अलग यूनियन टेरिटरी में है या एक स्टेट एक यूनियन टेरिटरी में है, तो उसको हम लोग इंटर स्टेट सप्लाई बोलेंगे। तो ये दिस इज IGST, और IGST इज द सम टोटल ऑफ CGST और SGST और CGST और UTGST, और ये सेंटर लगाता है। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, राइट। नेक्स्ट क्लास इज ऑन थर्सडे एंड सेम टाइम, एंड देन वी विल डिस्कस फर्दर, राइट। टिल देन गुड बाय, टेक केयर।